नमस्कार, आप लोगों का स्वागत है आरएमएस क्लासेस प्रो में। आज हम लोग इस वीडियो में पढ़ेंगे एचसी वर्मा का साउंड चैप्टर है, उसका न्यूमेरिकल हम देखेंगे। ठीक है, इस वीडियो को आप आखिरी तक देखिएगा, आपको सारे क्वेश्चन के न्यूमेरिकल का जितना भी है सारे आपको इस वीडियो में। हर एक बात और बाबू, यदि आप एचसी वर्मा के अलावा यदि और कोई भी फॉलो करते हैं, जैसे स्टालिन बुक का बुक, लक्ष्मीर सिंह का बुक फॉलो करते हैं, भारती बुक फॉलो करते हैं, एनसीईआरटी बुक फॉलो करते हैं, सबका न्यूमेरिकल का वीडियो आपको इसी चैनल पर। तो घबराना नहीं है बाबू, एकदम शांति से देखना है, आपको सब चीज की सहायता मिलेगी। ठीक है, चलिए, ये आप इस चैनल पर नहीं तो जरूर से सब्सक्राइब करें, लाइक भी करें, इसको शेयर करें। ठीक है, क्योंकि इसकी जो जानकारी है इसको ज्यादा से ज्यादा। तो बाबू आइए हम बिना कोई समय गवाते क्वेश्चन नंबर फर्स्ट तुमको क्या करें कि फाइंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ वेव व्हिच टाइम पीरियड 0.00। ठीक है, इस क्वेश्चन में तुमको क्या दिया है, टाइम पीरियड दे दिया है। ठीक है, जो टाइम पीरियड होता है यानी उससे हम 30 इंटू करते हैं, तो टी तुमको दे दिया, टी कितना है 0.002 सेकंड। ठीक है, चलो, ये तो टाइम पीरियड तुमको दे दिया। अभी और तुमको क्या निकालना है, हमको अभी इसमें निकालना है इसका जो है फ्रीक्वेंसी क्या होगा। ठीक है, तो फ्रीक्वेंसी का फॉर्मूला हो जाता है, वो फ्रीक्वेंसी बराबर क्या होता है, सब लोग जानते हो, फ्रीक्वेंसी बराबर क्या हो जाता है 1/t, यानी 1 बटा क्या होता है टाइम पीरियड। ठीक है, तो 1/t में यानी 0.00200। डेसिमल हटा देंगे तो ऊपर क्या आ जाएगा 3 जीरो, 3 जीरो कट जाएगा तो काट देंगे तो क्या होगा 500 ना, 500 हर्ट्ज। ठीक है, ज्यादा क्या स्पीड से गया। अब हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 2 के ऊपर। क्वेश्चन नंबर 2 तुमको क्या करा है, फाइंड द टाइम पीरियड ऑफ द सोर्स ऑफ द साउंड। ठीक है, ठीक है। अब हम लोग आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड पर। क्वेश्चन नंबर सेकंड तुमको क्या करा है कि फाइंड द टाइम पीरियड ऑफ सोर्स ऑफ ए साउंड वेव व्हिच फ्रीक्वेंसी इज 400 हर्ट्ज। ठीक है, यहाँ पर तुमको फ्रीक्वेंसी दे दिया है। ठीक है, फ्रीक्वेंसी तुमको कितना दिया है 400 हर्ट्ज है ना, 400। तुमको इसमें निकालना क्या है बाबू, तुमको निकालना है कि इसमें टाइम पीरियड क्या है। अभी हम देखते हैं बाबू, फ्रीक्वेंसी बराबर क्या होता है 1/टाइम पीरियड ना, 1/टाइम पीरियड। ठीक है, चलिए, तब यहाँ पर हम निकाल लेते हैं। तो तुमको दे दिया है फ्रीक्वेंसी, तो दे दिया है 400, तो 400 बराबर टाइम पीरियड ना, तो यानी 1/t। तो यहाँ पर टी यदि हम क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे तो क्या हो जाएगा 400 गुना टी बराबर 1 ना, तो टी बराबर क्या हो जाएगा 1/400। ठीक है, तो यानी इसको हम लिख सकते हैं क्या 0.004 सेकंड, 0.04004 सेकंड हो जाएगा, 0.004 सेकंड। आगे आ जाओ नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड। क्वेश्चन नंबर थर्ड क्या कह रहा है कि साउंड वेव काउजेज द डेंसिटी ऑफ एयर एट ए प्लेस टू ऑसिलेट 1200 टाइम्स इन 2 मिनट्स। फाइंड द टाइम पीरियड एंड फ्रीक्वेंसी। ठीक है, तो यह जो है 2 मिनट में, ठीक है, यहाँ पर तुमको क्या दे दिया है कि यह 2 मिनट में कितना बार ऑसिलेट होता है 1200 बार ना। ठीक है, तो 2 मिनट में 1200 टाइम्स ऑसिलेट। ठीक है, यदि तुमको 1 सेकंड में इसका निकालना जाए तो 2 मिनट में कितना 1 सेकंड होता है 120 सेकंड ना, तो 120 सेकंड में कितना बार ऑसिलेट हो जाएगा 1200 ना, 1200। 1 सेकंड में कितना बार ऑसिलेट हो जाएगा, यानी 1200/120 ना, 120 तो कट जाएगा, तो यानी कितना हो जाएगा 10 टाइम्स। ठीक है, तो 1 सेकंड में कितना बार ऑसिलेट हो रहा है 10 टाइम्स ना। ठीक है, इसका जो फ्रीक्वेंसी होती है, जितना बार ऑसिलेट होता है उतना ही किसी क्या क्या हो जाता है वो फ्रीक्वेंसी ना, यानी इस क्वेश्चन में इसका फ्रीक्वेंसी जो है क्या हो जाएगा 10 हर्ट्ज, 10 हर्ट्ज। अब तुमको टाइम इंटरवल निकालना है। ठीक है, तो टाइम इंटरवल बराबर क्या हो जाता है 1/फ्रीक्वेंसी ना, 1/फ्रीक्वेंसी यानी 1/10, यानी क्या हो जाएगा 0.1 सेकंड, तो 0.1। ठीक है बाबू, नेक्स्ट क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर 4 तुमको क्या कर रहा है कि सोर्स प्रोड्यूस 15 क्रेस्ट एंड 15 ट्राउट्स इन 3 सेकंड। ठीक है, when the second crest is produced, the first is 2 centimeter away from the source. Calculate a wavelength or b the frequency and c the wavelength. ठीक है, यहाँ पर क्या कर रहा है कि 15 क्रेस्ट, ठीक है, एंड 3 ट्राउट्स इन 3 सेकंड। ठीक है, इस सोर्स जो है जो कोई प्रोड्यूस कर, तो क्या करता है जी वो, थोड़ा सा भी हम इसको बनाना चाहें किस तरह से रहेगा। ठीक है, तो क्या कर रहा है 15 क्रेस्ट यानी ऊपर जा रहा है, और नीचे कितना बार आ रहा है सिर्फ 15 क्रेस्ट एंड 15 ट्रॉप्स ना, यानी 15 बार या अप डाउन करता है। ठीक है, वो भी कितना देर में 3 सेकंड में ना, तो 15 बार क्रेस्ट कर रहा है, 15 बार डाउन हो रहा है। ठीक है,
तो भी कितना बार हुआ वो 3 सेकंड में, ठीक है। तो 3 सेकंड में 15 बार ऊपर और 15 बार नीचे जा रहा है। तुमको क्या करना है कि व्हेन द सेकंड क्रेस्ट इज फर्स्ट 2 सेंटीमीटर, यानी दोनों क्रेस्ट का जो डिस्टेंस है कितना है 2 सेंटीमीटर, ठीक है। यानी इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट तक इसका जो डिस्टेंस है क्या है 2 सेंटीमीटर। तो वेवलेंथ तुमको क्या होता है, सब लोगों को पढ़ा होगा कि जो वेवलेंथ जो होता है टू क्रेस्ट या टू ट्रॉ के बीच के जो डिस्टेंस होता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो टू क्रेस्ट है तो टू क्रेस्ट के बीच के डिस्टेंस कितना है 2 सेंटीमीटर। यानी एक्चुअल में इसका जो वेवलेंथ हो जाएगा वो कितना हो जाएगा, यदि वेवलेंथ हम लिख रहे हैं तो वेवलेंथ इसका क्या हो जाएगा 2 सेंटीमीटर। तो 2 सेंटीमीटर इसका क्या आगे वेवलेंथ, ठीक है। तो अभी हमें फ्रिक्वेंसी भी निकालना है, तो फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगा इसका 15 बार में अप हो रहा है और 15 बार क्या हो रहा है इसका अप डाउन डाउन हो रहा है, ठीक है। तो 15 बार अप हो रहा है 15 बार डाउन हो रहा है, वो भी कितना सेकंड में 3 सेकंड में ना। 1 सेकंड में जितना बार होता है उसी को हम फ्रिक्वेंसी लिखते हैं। 1 सेकंड में 5 बार हो रहा है, इसका फ्रिक्वेंसी क्या हो जाएगा 5 हर्ट्ज, ठीक है। यहाँ से फ्रिक्वेंसी आगे क्या हुआ 5 हर्ट्ज देना 5 हर्ट्ज। अब तुमको क्या कर रहा है टाइम निकालने के लिए ना, टाइम निकालना है नहीं बाबू, वेव स्पीड पूछ रहा है, ठीक है। तो वेव स्पीड क्या होता है बाबू फ्रिक्वेंसी गुना वेवलेंथ में। तो फ्रिक्वेंसी इसका कितना है तो सॉरी वेवलेंथ इसका कितना है 2 सेंटीमीटर और ये कितना है 5 हर्ट्ज ना, तो 5 हर्ट्ज, ठीक है। तो यहाँ से यदि निकालना चाहते क्या हो जाएगा 10 सेंटीमीटर पर सेकेंड हो जाएगा, इसका क्या है वेव स्पीड, ठीक है। चलो बढ़ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन 5 नंबर तुमको क्या करा है कि साउंड वेव ट्रेवल्स एट ए स्पीड ऑफ 340 मीटर पर सेकंड, ओके। इफ इट्स वेवलेंथ इज 2 सेंटीमीटर व्हाट इज द फ्रीक्वेंसी वेव विल बी इन ऑडिबल रेंज और नो, ठीक है। तो साउंड वेव ने तुमको दे दिया है, तो यानी वेव स्पीड दे दिया है, ठीक है। तो इसका स्पीड कितना है 340, ठीक है। और मीटर क्या है पर सेकेंड, ठीक है। और इसका वेवलेंथ है, वेवलेंथ को हम लैम्डा से डिनोट करते हैं, ये कितना है 2 सेंटीमीटर। फ्रीक्वेंसी तुमसे पूछ रहा हूं, ठीक है। तुम सब लोग जानते हो बाबू कभी हम पढ़ लेते हैं कि वेव स्पीड बराबर क्या हो जाता है, वेव स्पीड बराबर क्या हो जाता है लैम्डा गुना फ्रीक्वेंसी ना। लैम्डा गुना फ्रीक्वेंसी यानी म्यू से डिनोट करते हैं, लैम्डा गुना फ्रीक्वेंसी यानी वेवलेंथ गुना फ्रीक्वेंसी ना। तो 340 ये मीटर पर सेकंड है, लैम्डा क्या है 2 सेंटीमीटर, तो इसको मीटर में चेंज करेंगे ना तो 100 हो जाएगा। और फ्रीक्वेंसी इसका पूछ रहा है तो फ्रीक्वेंसी हम निकाल देते हैं। तो आगे हम कैलकुलेशन कर लेते हैं, तो 2 से कितना बार मतलब कटेगा 50 मतलब 50 में। तो मी बराबर क्या हो जाएगा 340 और गुना 50 में। तो 34 25 क्या हो जाएगा 30 25 150 4 5 20 यानी 170 पर डबल जीरो ना। इतना हर्ट इसका क्या हो जाएगा 17,000 इसका हर्ट क्या हो गया फ्रीक्वेंसी। तो वेवलेंथ यानी ऑडिबल रेंज क्या होता है 20 हर्ट्ज से ज्यादा और 20,000 हर्ट्ज से कम ना। ये क्या है 20,000 और 20,000 के बीच में देते हैं 17,000 है, ये क्या है ऑडिबल रेंज में क्या निकालने का किया सीधे। नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ता हूँ, क्वेश्चन नंबर 6 क्या है गिवन दैट साउंड ट्रेवल्स इन एयर एट 340 मीटर, फाइंड द वेवलेंथ ऑफ द वेव्स इन एयर produced by a 20 kilohertz sound source. If the same source is put in a water tank, what would be the wavelength of the sound waves in water? Speed of sound in water की क्या 1480 मीटर पे खतर है। साउंड जो है ये एयर में ट्रेवल करता है 340 मीटर पर सेकंड, ठीक है। तो कह रहा है कि फाइंड द वेवलेंथ ऑफ द एयर प्रोड्यूसर 20 किलो हर्ट्ज, ठीक है। साउंड सोर्स के लिए इसका वेवलेंथ क्या, ठीक है। तुमसे लैम्डा बराबर वाट पूछ रहा है मगर तुमको इसमें फ्रीक्वेंसी दे दिया है मैंने 20 किलो हर्ट्ज है, तो 20 किलो हर्ट्ज 1 किलो में कितना होता है बाबू 1000, ठीक है। यानी इसको जो हम टोटल हर्ट्ज निकालना चाहते हैं क्या हो जाएगा 20,000 हर्ट्ज में, ठीक है। अब वेव स्पीड इसका यानी साउंड का जो स्पीड है कितना 340 मीटर पर सेकंड 340, यहाँ से हम लैम्डा निकाल सकेंगे। तो लैम्डा बराबर क्या हो जाएगा वेव स्पीड और बटा क्या हो जाएगा फ्रीक्वेंसी ना, तो बटा क्या हो जाएगा फ्रीक्वेंसी। तो वेव स्पीड इसका कितना है 340 मीटर पर सेकंड, फ्रीक्वेंसी कितना है 20,000 में 20,000। तो जो काटता है तो उसको काट दो, तो एक जीरो से एक जीरो कैंसिल ना और दूसरे या 17 बटा दो, तो 17/1000 ना, यानी 0.01 मीटर। सॉरी सिर्फ मीटर ना इतना मीटर, ठीक है। और इसी को यदि सेंटीमीटर में चेंज करना चाहो तो सेंटीमीटर में इसका क्या हो जाएगा 1.7 सेंटीमीटर, ठीक है। 100 से भाग दे देंगे ना, सॉरी 100 से गुना कर देंगे ना 100 से। तो अब हम लोग आ जाते हैं इसमें कहा तो चलो
अब हमें क्या निकालना था, इसका सेम सोर्स का कह रहा है तो वाटर टैंक में डाल रहा है, ठीक है। इसका एक अलग निकल जाएगा, इसमें लैम्डा क्या हो जाएगा, वेव स्पीड बट टाइम ना, तो सॉरी फ्रीक्वेंसी, तो फ्रीक्वेंसी तो इसका भी सेम सोर्स का रहता है 20,000 हर्ट्ज होगा। तो अगेन इसका लैम्डा यदि हम निकालना चाहे तो लैम्डा बराबर क्या हो जाएगा, वेव स्पीड इसका कितना है 1480 ना, तो 1480 बटा 20,000 का 20,000। जो कैलकुलेशन से करता है तो उसको काट दो, जीरो से जीरो कैंसिल आउट ना, 2 से 1 कट जाएगा, 2 से 14, 4 दूनी 8, यानी 74 बटा 1,000 ना, यानी क्या हो जाएगा 0.074 मीटर, और सेंटीमीटर में क्या हो जाएगा 7.4 सेंटीमीटर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पर। 7 क्या कह रहा है कि चाइल्ड वाचिंग दशहरा सेलिब्रेशन फ्रॉम ए डिस्टेंस सी द इफिगी ऑफ, इफिगी मतलब पता है, ठीक है, इफिगी ऑफ रावण burst into flames and hears the explosion, associate it 2 seconds after that. How far was he from the effigy if the speed of sound in air that night was 335 मीटर। कोई बच्चा जो है दशहरा का मेला देखता है, कोई डिस्टेंस से देखता है, तो कह रहा है कि जो रावण का जो पुतला जो जलता है और उसमें जो एक्सप्लोजन होता है, पटाखा फूटता है, वो 2 सेकंड के बाद उसको सुनाई देता है। ठीक है, तो कह रहा है कि वह कितना दूर वह पुतला से खड़ा था। ठीक है, आदि जिसका स्पीड दे दिया है, वेव ऑफ स्पीड यानी साउंड ऑफ वेव जो करना चाहो, या 335 मीटर पर सेकंड। ठीक है, तुम लोगों ने एक फॉर्मूला पढ़ा होगा, क्या पढ़ा होगा, 2D बराबर V गुना T। ठीक है, तो D क्या हो जाता है, वो डिस्टेंस होता है, 2 क्या हो जाता है, यानी 2 गुना से यहाँ से निकलता है जो रिफ्लेक्टिव साउंड होता है। तुम साउंड एक्चुअल में कब सुनते, जैसे रावण का पुतला जलेगा। ठीक है, तो रावण का पुतला जलने के बाद वो जो पटाखा का जो ध्वनि है उस पॉइंट से उस पॉइंट तक आने में जो लगेगा, सही नहीं होगा। ठीक है, चलो, तभी तो इसको अभी अभी रहने दो, डी बराबर डी बाई टी से सही हो जाएगा। सॉरी मैंने थोड़ा सा कर दिया था क्योंकि इसमें रिफ्लेक्सिव साउंड का सेक्शन है। ठीक है, तो आगे हम देखेंगे ना, तो टाइम तो तुमको 2 सेकंड दिया है। ठीक है, यहाँ से डिस्टेंस क्या हो जाएगा, भी गुना टी ना, तो भी इसका कितना है 335, और टाइम कितना है 2 सेकंड है, तो गुना कर दोगे तो क्या हो जाएगा 5 दूनी 10 और 33 दूनी 66, तो 670 मीटर की डिस्टेंस। ठीक है, और तो कुछ कम नहीं था नहीं ना। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 8 क्या कर रहे थे, द बार करस्पॉन्डेंट ऑफ द टीवी चैनल watches the flashes of two tanks firing at each other at the same time on a straight road ahead. He hears the sound of two shots, 2 seconds and 3.5 seconds. ठीक है, after the seeing the flash, taking the speed of sound in air is 340 meter per second. He quickly calculates and reports the distance between the tanks. Hard distance he का क्या रहा है, एक वो यहाँ पर एक टैंक है और एक वो यहाँ पर एक टैंक। ठीक है, दोनों एक दूसरा की ओर क्या कर रहे हैं, फायर कर रहे हैं, तो दोनों समान समय पर स्ट्रेट रोड में कह रहा है, यह जो है जो साउंड सुना 2 शॉट का 2 सेकंड और 3.5 सेकंड के। ठीक है, तो वह कहाँ पर था, वो कितना दूर। ठीक है, तो एक को 2 सेकंड के बाद सुना है, एक है और एक का साउंड सुनाई है 3.5 सेकंड के बाद। ठीक है, तब यहाँ पर आ जाओ तुम, यदि यह 2 सेकंड के बाद यदि साउंड सुना, ठीक है, तो सपोज कर लो कि आदमी जो है जो मुटुक मैना बन करके यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ से यदि साउंड सुन रहा है तो एक का 2 सेकंड में सुन रहा है, और इसका जो स्पीड जो तुमको लेना है कितना है 340 मीटर पर सेकंड। यहाँ से डिस्टेंस बराबर क्या हो जाएगा, वेलोसिटी गुना टाइम। ठीक है, तो यहाँ से वेलोसिटी क्या हो जाएगा 340 हो जाएगा, और टाइम क्या लग रहा है 2 सेकंड का है, तो 680 मीटर हो जाएगा। ठीक है, मान ली कि ए टैंक से, ठीक है, और बी टैंक से कितना देर में सुन रहा है 3.5 मीटर पर सेकंड पर ना, इसका डिस्टेंस टोटल क्या हो जाएगा 340, तो यूज होगा स्पीड तो वही ना 3.5 नहीं, इस बार 3 तो कैलकुलेशन यदि तुम कर दोगे तो यहाँ से हम डेसिमल हटाएंगे तो 10 होगा, 1 0 से 1 0, तो 350 यदि 35 में तो 1050 तो हो जाएगा ऐसे, और 1050। ठीक है, और 1050 में तुमको करना पड़ेगा 4 से और ना, तब 30 को 120 यानी 140। ठीक है, यानी क्या हो जाएगा 1190, तो 1190 मीटर टोटल डिस्टेंस हो जाएगा इस पॉइंट से। ठीक है, तो यहाँ से यहाँ की बीच की दूरी हो गया 1190 मीटर,
और यहाँ से यहाँ की दूरी हो गया 680 मीटर। इस पॉइंट का हम निकाल देंगे, क्या हो जाएगा 1190 में से 680 घटा देंगे, 1190 मीटर माइनस 680 ना, 680 घटा दो तो जीरो हो जाएगा, ठीक है। और 9 में से 8 गया एक ना, ठीक है। और तो क्या हो जाएगा यहाँ पर जीरो ना, तो जीरो में से 6 गया तो 4 ना, तो 410, नहीं नहीं सॉरी सॉरी 5 ना, 5 यानी 510 मीटर का डिस्टेंस, ठीक है बाबू। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन बढ़ जाता है। बैट बैट में चमगादड़, ठीक है। बैट इन सर्च ऑफ ए प्रे हियर्स द इको ऑफ इट्स स्क्वेक आफ्टर 0.5 सेकंड, यहाँ पर इको, ठीक है, यही प्रतिध्वनि का यानी रिफ्लेक्शन। हाउ फार इज द प्रे फ्रॉम द बैट इफ द स्क्वेक गेट रिफ्लेक्टेड फ्रॉम, ठीक है। क्या कर रहा है, इन बैट इन सर्च ऑफ हियर्स द इको ऑफ इट्स स्क्वेक आफ्टर 0.1 सेकंड, ये क्या करता है, यहाँ से एक वेव उत्पन्न करता है, पुनः टकरा करके इसको आता है, ठीक है। यानी यहाँ पर दो डिस्टेंस ना, इस बार हम क्या यूज कर लेंगे फॉर्मूला, 2t बराबर v गुना, तो यहाँ पर आ जाते हैं 2t क्यों यूज करते हैं, डी जाने में डी आने में ना, तो डी डी 2t हो जाए। इसका जो वेलोसिटी है जो तुमको दे दिया कितना, 340 से यूज करना, 340, ठीक है। और कितना सेकंड के बाद सुना देता है इसको, इको 0.1 नहीं तो 0.1, डी बराबर क्या हो जाएगा 340 गुना 0.1 बटा 2 ना, डेसिमल हटा देंगे तो 10, एक जीरो से एक जीरो खत्म, दूसरे 17, डी का कितना देगा 17 मीटर, 17 मीटर की दूरी पर रहेगा इसका शिकार, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये बैट इन सर्च ऑफ, चलो क्वेश्चन नंबर 10 तुमको क्या कर रहा है, ये फिशिंग बोट यूजिंग सोनार डिटेक्ट्स ए स्कूल ऑफ फिश 190 मीटर बिलो सी, ठीक है। हाउ मच टाइम elapsed between sending the ultrasonic signal which detects the fish and receiving the signal echo। अगेन यहाँ पर इको का चर्चा हो रहा है क्वेश्चन नंबर 10 में। अगेन हम क्या यूज करते हैं बाबू, टी बराबर क्या यूज कर लेंगे, v गुना टी, ठीक है। तो 2t बराबर यहाँ पर जो v लेने के लिए कितना करना कर रहा है तुमको, 1520 मीटर पर सेकंड ना, 1500, और इको इसको कितना देर तक बाद सुनाई दे रहा है बाबू, यही तो हमें निकालना है, यानी हम टी लिख लेंगे। और डिस्टेंस तुमको दे दिया कितना है, इसका डिस्टेंस 190 मीटर, ठीक है, बराबर 1520 गुना, तो टी बराबर क्या हो जाएगा 2 गुना 190 बटा क्या हो जाएगा 1520 ना, डेसिमल से डेसिमल खत्म, 19 से वो 152 कट जाएगा, हाँ 8 मरतबे तो कट जाएगा, ठीक है। और 2 से 8 4 मरतबे, तो 1/4 सेकंड, 1/4 सेकंड टाइम, ठीक है। तो यहाँ से यदि तुमको 1/4 सेकंड को लिखना चाहो डेसिमल में, तो हो जाएगा 0.25, 0. ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन 11, a monkey drops a coconut on the top of the tree. He hears the sound of the coconut hitting the ground 2.05 seconds after dropping it. If the monkey was 19.6 meter above the ground, what is the speed of sound in air? ठीक है, तुमको क्या करेंगे, तो कोई मंकी जो है जो कोकोनट को तोड़ करके गिराता है, तो क्या हो जाएगा उसको साउंड क्या सुनो, तो पहला क्या हो जाएगा, एक तो कोकोनट ऊपर से नीचे गिरे, ठीक है, और दूसरा कोकोनट गिरेगा, उसके बाद फिर उसको साउंड सुनाई देगा बंदर को, ठीक है। तो कितना टाइम टोटल है, यही ना तुम पूछ रहा है, यहाँ पर तुमने कुछ नहीं दे दिया है, ठीक है, तो टोटल टाइम कितना लगेगा ऊपर से नीचे आने में भी और नीचे से टकरा कर, नीचे ड्रॉप से कोकोनट, ही हियर्स द साउंड ऑफ द कोकोनट हिटिंग द ग्राउंड 2.05 सेकंड, यानी दोनों को मिला करके यहाँ पर समय दे दिया है, ठीक है, हैं? तो इसका एक हम अलग हो जाएगा, T1 हो जाएगा, ऊपर से कोकोनट को आने में कितना टाइम लगेगा, अरे कोकोनट को ऊपर नीचे से ऊपर जाने में टाइम लगेगा ना, यानी ठीक है, यानी एक्चुअल में यहाँ पर जो है क्या हो जाना चाहिए, T1 बराबर हम यहाँ पर हम लिख, चलो तो यहाँ पर क्या हो जाएगा T1 प्लस T2 जो है, जो तुमको कितना दे दिया 2.057 सेकंड ना, ठीक है। चलो तो अब हम लोग निकालते हैं, और हमें क्या पता चल निकालना पड़ेगा, डिस्टेंस क्या है 19.6 मीटर का ना, 19.6 मीटर, ठीक है। और इसका में एक्सेलरेशन जी तुमको कितना लेना है 9.8 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, पहले निकाल लेते हैं कि कोकोनट को ऊपर से नीचे आने में कितना समय लगेगा, ठीक है। इसके लिए तुमको क्या दे दिया, एस दे दिया है ना 19.6 मीटर,
ठीक है, टाइम तो हमें फाइंड आउट करना है। और ए का वैल्यू तो हमको पता है, ए का वैल्यू हमें क्या लेना है 9.8 ना, 9.8 मीटर पर सेकंड। ठीक है, और ऊपर से जो गिरेगा तो यू का भी वैल्यू तो हमको पता है कि यू का वैल्यू क्या होना चाहिए, उसमें तो जीरो ना, तो 0 मीटर पर सेकंड। तो निकाल लो बेटा, निकाल लो। एस पावर यूटी प्लस हाफ इंटू स्क्वायर क्यू वाला पार्ट तो ऐसे जीरो ना, हाफ ए का वैल्यू 9.8 ना गुना डी स्क्वायर, ये कट जाएगा तो क्या हो जाएगा 4.9 ना, तो एस कितना वैल्यू 19.6 ना। ठीक है, 19.6 बटा 4 बराबर टी स्क्वायर, ये कट जाएगा कितना मरतबा में 4 मरतबा, ऐसे टी का वैल्यू आ गया कितना, तो ऊपर से नीचे आने में कितना लगेगा 2 सेकंड। यहाँ से हमने जो है T1 का वैल्यू पता चल गया कितना 2 सेकंड, तो T2 का वैल्यू कितना हो जाएगा हम निकाल लेते 2.057 सेकंड ना, यहाँ से T2 क्या हो जाएगा 0.057 सेकंड। ठीक है, ये T2 का वैल्यू हो गया। अब हमें क्या करना है कि जो है साउंड क्या हो जाएगा नीचे से ऊपर जाने में साउंड को कितना लगेगा 0.05 सेकंड ना। ठीक है, तो कह रहा है कि यदि उसका हमें क्या निकालना है कि एयर में इसका जो है वेलोसिटी क्या होता है। ठीक है, तो अभी भी डिस्टेंस कितना ट्रेवल करना है इसको 19.6 मीटर, यानी डी ट्रेवल करना है कितना 19.6 मीटर। तो डी बराबर फॉर्मूला क्या होता है डी गुना टी ना। ठीक है, और तुमको वेलोसिटी, वेलोसिटी तुमको पूछ रहा है, टाइम भी दे दिया है, तो टी कितना है 19.6 ना, तो 19.6 बराबर डी गुना टाइम कितना आ गया है इसका 0.057 ना, तो वी बराबर क्या हो जाएगा 19, ठीक है 6/0.057। ठीक है, तो काट दोगे तो यहाँ से डेसिमल ऐसे ही खत्म है, 57 से कट जाएगा 50 चौका 200, तो लगभग 3 पॉइंट समथिंग कुछ हो जाएगा। ठीक है, यानी पूरा यदि हम करना चाहें तो लगभग क्या हो जाएगा यही 300, अच्छा सॉरी सॉरी, यहाँ डेसिमल के बाद 3 जीरो है ना, तो यहाँ पर 3 जीरो जाएगा, और 1 जीरो है तो कट जाएगा, तो 2 जीरो ना बचेगा 2 जीरो। ठीक है, तो 3.44 लगभग गुना करने के बाद आता है, सॉरी 57 से इसको 96 भागा देना पड़ा, 100 से गुना करेंगे तो कब जाएगा यही 344 मीटर। ठीक है, चलो।